आज हम आपको बताते हैं एल्कोप जूनियर कप सिरप के बारे में। आप साइड स्क्रीन में देख रहे हो एल्कोप जूनियर कप सिरप उन बच्चों के लिए जिन बच्चों को खांसी है, बहुत ज्यादा खांसी, पुरानी खांसी है, धसक है, सूखी खांसी है, रात को सो नहीं पाते खांसी की वजह से, रात को बहुत ज्यादा खांसी होती है, उन बच्चों के लिए होती है एल्कोप जूनियर कप सिरप। एल्कोप जूनियर कप सिरप को देने का सही तरीका है कि 2 साल से 5 साल के बीच के बच्चे 2.5 ml सुबह शाम, एंड 5 साल से और 8 साल के बीच के बच्चे 5-5 ml सुबह शाम नॉर्मल गुनगुने पानी से आप अपने बच्चों को एल्कोप जूनियर कप सिरप को दे सकते हैं।